क्वाड्रेटिक इक्वेशन के नेचर ऑफ रूट्स, नेचर ऑफ रूट्स। तो क्वाड्रेटिक इक्वेशन की सबसे पहले तो स्टैंडर्ड फॉर्म आप देख लो क्या है। वो है हमारी ax² प्लस bx प्लस सी इक्वल्स टू 0। और इसका हमारा एक फार्मूला है जो कि क्वाड्रेटिक फार्मूला कहलाता है। वो क्या है वो लिख लेते हैं, x इक्वल्स टू माइनस बी प्लस माइनस b² माइनस 4ac अपॉन में 2a, जहां पर आपका जो d है, d हमारा क्या दिया गया है, b² माइनस 4ac, ये हमारा d होता है। इसी फार्मूले को हम, d हमारा है b² माइनस 4ac। अब जो भी नेचर ऑफ रूट्स डिपेंड करेगी वो इस d यानी कि डिस्क्रिमिनेंट पे डिपेंड करेगी। तो इसी फार्मूले को हम एक बार दोबारा रिफ्रेम कर लेते हैं। ये लिख लेते हैं हम x इक्वल्स टू माइनस बी प्लस माइनस, और यहां पर मैं लिख देता हूं d अपॉन 2a। ठीक है, तो यहां पर अब कुछ केसेस बनते हैं d के अकॉर्डिंगली। पहला केस में क्या है, अगर आपका d 0 हो, अगर d 0 होता है तो ये फॉर्मूला क्या बन जाता है, देखिए फॉर्मूले में चेक कीजिए, फॉर्मूले में क्या बदलाव आएगा। x इक्वल्स टू ये होता है माइनस b, और आगे तो 0 हो जाएगा तो प्लस माइनस तो कुछ करना ही नहीं, तो माइनस b अपॉन 2a। ठीक है, तो यानी कि जो रूट्स हैं वो दोनों ही रूट्स यही बनेंगे, क्योंकि प्लस माइनस कर गई तो अलग अलग रूट्स बन पाते हैं। तो इसमें जो नेचर है, यहां पर मैं नेचर लिखने जा रहा हूं। अब नेचर जो रूट्स की लिखी जाएगी वो लिखी जाएगी रूट्स आर रियल एंड सेम, रूट्स आर रियल एंड सेम, रूट्स आर रियल एंड सेम, मतलब एक ही रूट निकलेंगे, एक जैसे रूट। दूसरे केस में अगर आपका d ग्रेटर देन 0 है, अगर d ग्रेटर देन 0 है तो d से कोई ना कोई वैल्यू निकल के आती है, और जो कोई ना कोई वैल्यू निकल के आती है उसको आप प्लस माइनस करते हो माइनस b में। तो माइनस b में प्लस माइनस करते हैं, एक बार प्लस करते हैं कोई नई वैल्यू निकलती है, माइनस करते हैं तो अलग वैल्यू निकलती है। तो दो अलग अलग रूट निकल के आते हैं आपके। ठीक है, तो उस केस में जो नेचर बनती है वो नेचर बनेगी रूट्स आर रियल एंड डिस्टिंक्ट। डिस्टिंक्ट का मतलब डिफरेंट। ठीक है, रूट्स आर रियल एंड डिस्टिंक्ट, या डिफरेंट भी कह दीजिए। ठीक है, और इसके बाद है हमारी थर्ड नेचर, जिसमें d आपका लेस देन 0 है। अगर d लेस देन 0 हो जाता है तो आपका जो स्क्वायर रूट है माइनस में हो जाए। d लेस देन 0 का मतलब क्या है, माइनस में। लेस देन 0 का मतलब जो डिस्क्रिमिनेंट है वो नेगेटिव है, और नेगेटिव स्क्वायर रूट रियल वैल्यू नहीं देता, इससे रियल रिजल्ट नहीं आता, रियल नंबर नहीं आता, इससे हमारा कॉम्प्लेक्स नंबर निकल के आता है। कॉम्प्लेक्स नंबर आप 11th क्लास के अंदर पढ़ोगे। ठीक है, तो यहां पर आपका रियल रूट नहीं निकल के आते, तो इसमें आप लिखोगे नो रियल रूट, नो रियल रूट्स। समझ में आई बात कि नहीं आई? अब इस चीज को ग्राफिकली भी समझ लेते हैं कि ग्राफिकली ऐसा क्या हो रहा होगा। तो ग्राफिकली समझने के लिए ax² प्लस bx प्लस c, ये हमारा एक पोलिनोमियल है। ठीक है, और देखिए इक्वल टू हमने 0 लिखा, इक्वल टू 0 लिखा, इसका मतलब क्या होता है, ये हमारी x एक्सिस है, x एक्सिस पे y हमारा 0 होता है, x एक्सिस पे y हमारा 0 होता है। ठीक है, तो आपको ये चेक करना है कि x एक्सिस पे ये कहां कहां मीट करेगा, ये पोलिनोमियल कहां कहां मीट करेगा, ये चेक करना है। तो इसके कुछ हमारी कुछ ग्राफ्स है। अगर a हमारा ग्रेटर देन 0 होता है, उसका केस में डिस्कस कर रहा हूं। अगर a ग्रेटर देन 0 होता है तो हमारा जो ग्राफ होता है वो अपवर्ड होता है, जैसा कि हम पोलिनोमियल चैप्टर में डिस्कस कर चुके हैं।
तो इसका जो ग्राफ होगा वो अपवर्ड की तरफ होगा। बट अगर आपको ग्राफ कुछ इस तरह से दिखाई देता है टच करता हुआ, तो टच करता हुआ अगर दिखाई देता है तो इसका मतलब ये होता है कि आपका रूट केवल एक ही निकल के आता है, सेम निकल के। रूट्स देखो, क्वाड्रेटिक इक्वेशन अगर है तो दो रूट्स तो होते हैं, जीरोस उसकी एक ही होगी, ठीक है, जीरोस की एक ही कहलाएगी। तो यह टच करता हुआ जा रहा है, तो ये अगर टच करता हुआ जा रहा है तो इसका मतलब उसका जो डी है वो इक्वल टू 0 है। समझ में आई बात कि नहीं आई? और अगर आपका ग्राफ इंटरसेक्ट करता हुआ जा रहा है ऐसे, तो इसकी दो वैल्यूज निकल के आती हैं, ये दो अलग अलग वैल्यूज निकल के आती हैं। तो ये दो अलग अलग वैल्यूज ही सॉल्यूशन होती हैं और यही आपकी जीरोस होती हैं और इन्हीं से आप रूट्स भी कह सकते हो। तो इस केस में आपका डी ग्रेटर देन 0 होता है, ठीक है। तो दो है। और अगर कोई केस आपको ऐसा दिखाई देता है जिसमें कि ये टच कर ही नहीं रहा, तो इसका मतलब कोई भी सॉल्यूशन नहीं है। इस केस में कहा जाता है कि डी लेस देन 0 है। समझे आप?